हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में जिसका नाम है आगरा बाइक मैकेनिक। तो दोस्तों आज हम एक्टिवा के अंदर इसका साइलेंसर का पाइप चेंज करेंगे। तो ये एक्टिवा 3G है, तो यहाँ से हम इसके जो पाइप को वेल्डिंग से कटवाएंगे। ये देखिए इसमें छेद हो चुके हैं। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ इसे शेयर करें अपने दोस्तों के साथ। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन को भी ऑन करें जिससे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुँच सके।